आज अचानक सुबह उठते मैंने देखा मेरी वाइफ पानी में कुछ टेल्कम पाउडर डाल रही थी। मैंने कहा भला टेल्कम पाउडर को क्यों ख़राब कर रही हो? ये ख़राब क्यों करते हैं? ऐसे पानी में डाल के तो ये सारा ख़राब हो जाएगा। तो मेरी वाइफ बोली आज मैं तुम्हारे लिए कुछ किचन की टिप्स लेके आई हूँ, मैं आपको विस्तार में बताती हूँ। आज इस वीडियो में हम आपको कुछ टिप्स बताने जा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों उन्हें जानने की कोशिश करते हैं, लेकिन उससे पहले आप ये ज़रूर बताएं कि दुनिया के कौन से कोने से आप ये वीडियो देख रहे हैं, ताकि हम आपको थैंक्स कर सकें। पिछला थैंक्स जाता है उमा जी को, बिहार से। तो दोस्तों मेरी वाइफ ने मुझे बताया हमें क्या करना है। सबसे पहले